यो व्हाट्सअप गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे ऑफिशियल चैनल क्रैक राइडर पे। और आज हम जाने वाले हैं कॉलेज। बस वहाँ पे ना बस आप लोग एक काम करना, बस रिएक्शन नोट करना, ठीक है। और इसी के साथ ना हम लोग बढ़िया बढ़िया क्यूट क्यूट गर्ल्स के रिएक्शन वगैरह दिखाने वाले हैं आपको। तो फटाक से निकलते हैं यार। हम लोग फाइनली कॉलेज के पास आ चुके हैं। वो सामने अगर आपको दिख रहा हो तो वो कॉलेज है। और आज ना अभी थोड़ा क्या है, आज मंडे राइड वगैरह भी होती है, लेकिन हम लोग ना अभी राइड पे जाने वाले थे, लेकिन फिर हमारा थोड़ा मूड चेंज हुआ क्योंकि ना आज पेपर्स वगैरह चल रहे थे हमारे पास में ही कॉलेज के। तो हमने सोचा क्यों ना आज रिएक्शन नोट कर लिया जाए। तो चलो चलते हैं फटाक से कॉलेज के साइड और आपको दिखा दें रिएक्शन। रिएक्शन वगैरह बाकी में नोट वगैरह किए होंगे, काफ़ी तगड़े रिएक्शन आए हैं। और साथ में ना हमारे साथ ना एक सीन हो गया था जस्ट अभी। क्या ना, मैंने ब्लैक वाइजर वाला हेलमेट लगा रखा है ना, तो उस वजह से ना कुत्ते वगैरह ना बहुत ज़्यादा भौंक रहे थे और पीछे भी पड़ गए थे ना, उसकी वजह से बहुत तगड़ा सीन हो गया। लेकिन हाँ, उसकी वजह से ना रिएक्शन बहुत तगड़े आए थे। आप लोगों ने एक बार नोट जरूर, आप लोगों ने चेक जरूर किया होगा, बहुत तगड़े रिएक्शन आए थे उसकी वजह से। चलो देखते हैं अभी आगे भी देखते हैं चल के कि और भी कितने रिएक्शन मिलने वाले। लेट्स गो, जल्दी जल्दी चलते हैं, अभी फटाक से चलते रहिए। और अभी ना हम लोग थोड़ा सिटी साइड जाने वाले हैं, तो चलते हैं, ठीक है। यार आई होप तो आप लोगों को ना पता रिएक्शन वगैरह काफ़ी पसंद आ रहे होंगे यार। अभी ना ये रिएक्शन वगैरह नोट करते करते ना हम लोग ना एक्चुअली भोपाल पहुंच चुके हैं। भोपाल अभी हम लोग डिपो पहुंचने वाले हैं और डिपो से देखते हैं हम लोग कहाँ जाते हैं। तो आप लोगों को यार रिएक्शन आज काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन दिखाने वाले हम लोग। जितना हो सकेगा आप लोगों को उतने ज़्यादा वीडियो में रिएक्शन देखने के लिए मिलेगा हमारे ब्लॉग में। तो चलते हैं अभी, है ना। तो इसी के साथ हम लोग पहुँच चुके हैं डिपो चौराहे पे। अब देखते हैं इसके बाद कहाँ चलना है। अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे यार कुछ भी। चलो चलते फटाक से यार। बहुत कम चांसेस में हमें सिग्नल खुला हुआ मिलता है, आज जाके मिला यार। आप लोग मतलब रेगुलर अगर वीडियोस वगैरह वॉच करते हो तो हम लोग यहाँ जब भी गुजरते हैं ना, तभी हम लोगों को पता है वो सिग्नल बंद मिलता है, मतलब रेड लाइट मिलती है। आज ग्रीन लाइट मिल गई यार, क्या बात है। आज का दिन मतलब इतना अच्छा है। तो अभी तो हम लोग सोच रहे हैं कि अभी थोड़ा स्मार्ट सिटी साइड चलते हैं, वहीं पर थोड़े रिएक्शन वगैरह देखते हैं। और रास्ते में भी आप लोगों को रिएक्शन वगैरह मिलेंगे तो आपको दिखा देंगे, ठीक है। चेकआउट यार रिएक्शन तो भाई, रिएक्शन तो आपको बहुत देखने के लिए मिलेंगे आज तो सच में। तो यार हम लोग अभी तो स्मार्ट सिटी साइड जा रहे हैं। तो स्मार्ट सिटी पे देखते हैं ना आप लोगों को रिएक्शन वगैरह दे पाते हैं या फिर नहीं दे पाते हैं। तो लेट्स गो। और जाएंगे थोड़ा एक पास में ना एक मॉडल स्कूल करके पढ़ता है और उसकी छुट्टी अभी हुई होगी, तो वहाँ की भी आप लोगों को रिएक्शन वगैरह दिखा देंगे, ठीक है। तो वहीं चलते हैं पहले। अभी यहाँ पे ना कुछ क्राउड वगैरह है नहीं कुछ भी, बिल्कुल भी। वो तो थोड़ा शाम के टाइम पे मिलता है थोड़ा क्राउड वगैरह, अभी क्या मिलेगा यार, कुछ भी नहीं मिलेगा यहाँ पे। यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ मिलेंगे कपल्स, और हम उनके लिए नहीं आए हैं, हम आए हैं ओनली फॉर रिएक्शंस के लिए। लेट्स गो। तो आप लोगों को यहाँ पे दिखाते हैं थोड़े से रिएक्शन, ठीक है। मिलते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर सीधे निकल जाएंगे यहाँ से। तो अभी तो नहीं मिल पाएंगे, तो थोड़ी देर बाद देखते हैं छुट्टी कब तक होगी, फिर उसके बाद अगर हो सका तो आएंगे, है ना अंकल। चलो अभी यहाँ से निकलता है ना पहले तो।
चलो लेट्स गो, थोड़े से रिएक्शन वगैरह और नोट करना आप लोग, ठीक है। और मिलते हैं तो ठीक है। अरे यार सारा बंद हो गया यार, शिट। चलो कोई नहीं, आप लोग रिएक्शन नोट करना, ठीक है। चेकआउट यार, रिएक्शन मतलब बहुत मिलते हैं यार रिएक्शन तो। आप लोग मतलब कमेंट करके बताना, और आप लोगों को और भी रिएक्शन वाली वीडियो चाहिए हो तो और भी बना देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हेलो क्यूटी, अरे कितने सारे क्यूटी घूम रहे हैं यार यहाँ पे। अभी ना मैं सोच रहा था पहले कुछ खा लिया जाए, उसके बाद थोड़े और रिएक्शन वगैरह दिखाते हैं आपको। तो वहीं चलते हैं, पहले कुछ खाते पीते हैं, फिर निकलेंगे वहाँ से, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं, अब देखते हैं क्या खाएंगे। वेल यार, हम लोगों ने ना यहाँ पे डोसा वगैरह तो खा लिया, अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, ठीक है। यहाँ से निकलते हैं और चलते हैं थोड़ा स्कूल वगैरह साइड। तो इसी के साथ ना हम लोग आ चुके हैं, अब बस यहाँ से थोड़ा सा ही दूर जाना है। अब आई होप तो कि यार वहाँ की ना छुट्टी वगैरह हो गई हो, नहीं तो फिर दोबारा से बेकार जाएगा वहाँ पे जाना। तो कोई नहीं, वो तो हमें वहीं पे जाने के बाद ही पता चलेगा। तो लेट्स गो, चलते हैं। बस आप लोग ना रिएक्शन नोट करते आना, ठीक है। यार भाई क्या तगड़े रिएक्शन थे यार, सच में यार मजा आ गया। इसी के साथ ना आप लोग एक लाइक जरूर कर देना यार इसी बात पे यार, सच में हम लोग मतलब इसके लिए ना भाई साहब पता है सच में मतलब बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे हम लोग के कब छुट्टी होगी कब छुट्टी होगी, लेकिन फाइनली ना छुट्टी हो गई। लेकिन रिएक्शन भाई मतलब हमें कंफर्म नहीं था कि क्या कैसे क्या रिएक्शन रहेंगे, लेकिन भाई साहब क्या तगड़े रिएक्शन नोट हुए यार, सच में मज़ा आ गया यार सच में। चलो इसके बाद ना एक और राउंड मार के आते हैं वही का थोड़ा, हाँ वहाँ से ना सीधा लेके फिर निकलते हैं आगे की तरफ ना। तो भाई साहब यार क्या तगड़ा था भाई, क्या तगड़े रिएक्शन थे भाई साहब। एक बार चेकआउट करना आप सब लोग प्लीज़, है ना।
तगड़ा था यार ये तो। प्लीज यार आप लोग ना कमेंट करके जरूर बताना यार, नीचे ना कमेंट में बता देना यार, एक और वीडियो चाहिए ना, मैं जरूर बनाऊंगा यार आप लोगों के लिए, ठीक है। एक और रिएक्शन वीडियो जरूर आएगी आप सबके लिए ना। भाई यार क्या तगड़े रिएक्शन आ रहे थे यार। तो यार भाई यार जरूर चेकआउट किया यार आप लोगों ने, सच में क्या तगड़े तगड़े रिएक्शन थे, सच मजा आ गया। लोग निकलते हैं यहाँ से घर की तरफ, फटाक से चलते हैं। ओके स्मार्ट सिटी से निकलते हैं यहाँ से और मिलते हैं थोड़ा आगे चल के। ओह वेल फाइनली हम लोग निकल चुके हैं स्मार्ट सिटी से और अब हम लोग जाने वाले हैं सीधा घर। और इसी के साथ हम लोग मिलते हैं आपसे किसी और नेक्स्ट ब्लॉग में, किसी और नेक्स्ट दिन। तब तक के लिए बाय।